मेरा नाम अश्विन मियानी है। मैं भावनगर से हूँ और मेरे को ये प्रॉब्लम 2012 से थी और तकरीबन 6 साल हो गई। 6 साल से मैं सोने में प्रॉब्लम था, खर्राटे बहुत आती थी और नींद में मैं जग जाता था, उठ जाता था, मतलब नींद टूट जाती थी। इसकी वजह से मेरे को बहुत तकलीफ़ थी और ये वाइब्रेट भी मारता था। और मेरा ये सर्जरी 21 अप्रैल को इधर ये विकास सरकैया हुआ और उसके बाद मेरे को 99% अच्छा हो गया है और बिल्कुल नींद भी आती है और आराम से सो भी सकता हूँ और उसको कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है अभी। और अभी एकदम फ्री हूँ और थकान सी लगती थी वो भी नहीं लगती है। नाक खुल गया? नाक भी खुल गया और खर्राटे आते नहीं आते? खर्राटे अभी नहीं आते मेरे को, बिल्कुल खर्राटे नहीं आते। प्रॉब्लम पूरा ही सॉल्व हो गया। मैं 6 साल से बहुत परेशान था, तकरीबन 2012 से परेशान था और 6 साल से 21 अप्रैल तक सर्जरी के बाद में एक 1.5 महीना हो गया और बिल्कुल अच्छा हो गया है मेरे को।